तुम्हारे सवाल का जवाब दो। हाँ, सवाल कर, उत्तर भी देंगे। ये बताओ, हाथी को फ्रिज में कैसे रखेंगे? बेटा, हाथी फ्रिज में नहीं आने का। मैडम जी, फ्रिज बहुत बड़ा, गेट खोल लेंगे, हाथी को अंदर रखेंगे। अब ये बताओ, गधे को फ्रिज में कैसे रखेंगे? गेट खोलेंगे, गधे को फ्रिज में रख देंगे, सिंपल। बिल्कुल गलत जवाब। पहले फ्रिज से हाथी को बाहर काट देंगे, उसके बाद गधे को रखेंगे। इब्नू बताओ, बंदर की पार्टी में कौन सा जानवर नहीं आया? बंदर की पार्टी में शेर नहीं आया होगा, अगर वो आता सारे जानवरों को खा लेता। बिल्कुल गलत जवाब। गधा नहीं आया क्योंकि वो फ्रिज में बंद था।